तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल की आवाज़ को 500 गुना तक कैसे बढ़ाइएगा। जी हाँ गाइस, चाहे आपके पास दुनिया की किसी भी कंपनी का फ़ोन क्यों ना है, अगर उस फ़ोन के ना आवाज़ बहुत ही कम आता है, आपको ऐसा लगता है कि उस फ़ोन में ना हमें नया स्पीकर डलवाना चाहिए, क्योंकि जब भी हम कोई मूवी देखते हैं, कोई भी सॉन्ग सुनते हैं या कोई भी रील्स देखते हैं, तो उस समय ना फ़ोन की आवाज़ बहुत ही कम आता है। या फिर जब भी हम किसी से बात करते हैं तो बात करने के दौरान यहाँ से जो आवाज़ निकलता है वो भी बहुत ही कम आता है। तो ऐसे में दोस्तों, आपको अपने फ़ोन के अंदर में ना एक सेटिंग करना होगा। देन एक सेटिंग करने के बाद आपके फ़ोन का आवाज़ ना 500 गुना तक बढ़ जाएगा और आपका फ़ोन ना बिल्कुल डीजे की तरह बजने लगेगा। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को ध्यान से और बारीकी से देखना है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर ना मैं आपको दो तरीका बताऊंगा और ये दोनों तरीका से ना आप अपने फ़ोन की आवाज़ को ना 500 गुना तक बढ़ा सकते हैं, चाहे आपके पास दुनिया का कोई भी कंपनी का फ़ोन क्यों ना है। तो अब चलेगा जी, बिना टाइम वेस्ट किए इन दोनों तरीका के बारे में सीख लेते हैं। तो गाइस, सबसे पहला जो तरीका बताऊंगा ना, वो आप अपने मोबाइल के सेटिंग से अपने फ़ोन की आवाज़ को ना 500 गुना तक बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जहाँ से आप अपने मोबाइल में आवाज़ को इंक्रीज और डिस्क्रीज करते हैं, बढ़ाते हैं घटाते हैं, उस बटन को आपको दबाना है। जैसे दबाइए तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको इस थ्री लाइन पे टच करना है। वॉल्यूम के थ्री लाइन पे टच कीजिएगा तो यहाँ पे एक सेटिंग का लोगो आएगा, आप इस लोगो पे क्लिक कीजिएगा। जैसे इस लोगो पे क्लिक कीजिएगा ना, तो यहाँ से ना आपका फ़ोन का आवाज़ पूरा फुल है, देख सकते हैं। तो आपको थ्री लाइन ऊपर में मिलेगा ना, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे लिखा हुआ है मीडिया वॉल्यूम लिमिट, आपको इस पर क्लिक करना है। देन ये सेटिंग ना आपको फ़ोन में ऑफ रहेगा। तो आपको क्या करना है, इसको ऑन करना है। ऑन करना है दोस्तों, एक सेटिंग यहाँ पे निकल के सामने आता है, कस्टम वॉल्यूम लिमिट, जो कि यहाँ पे लिमिट में अभी ऑन करते ही लिमिट में है। अब दोस्तों यहाँ पे हमको क्या करना है, इसको बढ़ा देना है। इस तरह से बढ़ा दिए, ये तो यहाँ से आवाज़ बढ़ा दिए। अब एक सेटिंग और भी करना है आपको क्या करना है, बैक आ जाना है। बैक आ जाना है और फिर से सेटिंग में को ओपन कर लेना है, फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। देन आप नीचे की ओर स्लाइड कीजिए तो यहाँ पे लिखा रहा है साउंड एंड वाइब्रेशन, आपको इस पर चले जाना है। इस पे आइएगा तो नीचे में आइएगा ना, तो नीचे में यहाँ पे लिखा हुआ है सेपरेट ऐप साउंड और उसके नीचे में लिखा हुआ है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट। आपको साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट वाले सेटिंग पे चले जाना है। देन यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे नॉर्मल है और यहाँ पे एडेप्ट साउंड है, आपको एडेप्ट साउंड वाले ऑप्शन पे चले जाना है। जैसे एडेप्ट साउंड वाले ऑप्शन पे जाइएगा तो यहाँ पे आपको फ़ोन में हो सकता है ये सेटिंग ऑफ रहेगा। आपको यहाँ पे क्या करना है, ओवर 60 ईयर ओल्ड है, इस पे डाल देना है। देन यहाँ पे लिखा है एडेप्ट साउंड फॉर, तो यहाँ पे मीडिया एंड कॉल दोनों पे आपको सिलेक्ट कर देना है। अगर इन दोनों पे रहेगा तो हटा करके इन दोनों पे सिलेक्ट कर देना है। तो ये तो पहला सेटिंग है जिससे आप अपने फ़ोन की आवाज़ को ना 500 गुना प्लस आप बढ़ा सकते हैं। अब दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में ये सेटिंग नहीं दिया हुआ है या फिर ये सेटिंग दिया भी हुआ है, आप इससे आवाज़ बढ़ा भी लिए फिर भी आपको लगता है कि कम पड़ रहा है आवाज़, और भी आवाज़ को बूस्ट करना चाहते हैं, बिल्कुल डीजे की तरह बढ़ाना चाहते हैं अपने आवाज़ को मोबाइल में, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले ना आपको अपने मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन कर लेना होगा। प्ले स्टोर ओपन कीजिएगा ना तो आपको लिखना है वॉल्यूम बूस्टर। बहुत सारा ऐप आएगा, वो ऐप काम करता है या नहीं करता है वो तो मुझे पता नहीं है, लेकिन ये जो ऐप है ना प्रॉपर रूप से काम करता है। आपको अपने फ़ोन के अंदर में ये ऐप को क्या करना है, सिंपली इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। जैसे गाइस इस ऐप को ओपन कीजिएगा तो आपको अलाउ परमिशन दे दीजिएगा और ये ऐप ना इस तरह से ओपन होगा। यानी किसी भी एप्लीकेशन के ऊपर में आप यहाँ पे नोटिफिकेशन से ऑन कीजिएगा इसको, तो यहाँ पे इस तरह से ओपन होगा। अब दोस्तों, आपको यहाँ पे ये तो फुल कर देना है, ये सब फुल कर ही देना है, लेकिन आपको यहाँ पे क्या करना है, सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाना दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है बहुत सारा चीज़ है, तो आपको इस सेटिंग में चले जाना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैक्सिमम, यहाँ पे लिखा हुआ है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, जिस पे आपको क्लिक करना है। और देखिए 60% ही बूस्ट है। अब यहाँ पे हम 100% भी कर देंगे ना तो और भी ज़रा लाउड हो जाएगा। यानी आप अपने फ़ोन की आवाज़ को चेक करके आप बढ़ा सकते हैं कि ठीक है 70% पे हम रन देते हैं। देन यहाँ पे आप बैक कर दीजिए, कोई भी चीज़ आप देखिए सुनिए, आपके फ़ोन का आवाज़ में बिल्कुल डीजे की तरह बजने लगेगा। और दोस्तों, जब भी आपको कम आवाज़ पड़े तो जो एप्लीकेशन ओपन किए हैं ना, उसी एप्लीकेशन में आपको नोटिफिकेशन इस तरह स्लाइड करके यहाँ पे टैप कीजिएगा ना,
तो ये यहाँ से डायरेक्ट यहाँ से ओपन हो जाएगा इस तरह से, और इसको आप बढ़ा घटा सकते हैं यहीं से। तो आई होप दोस्तों आप समझ गए होगा कि हमारे फ़ोन की आवाज़ अगर कम है तो हम अपने फ़ोन की आवाज़ को 500 गुना प्लस आवाज़ कैसे इंक्रीज करते हैं। वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपके पास किस कंपनी का फ़ोन है।